हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर दीप्ति। आज मैं आपको आपके लिए एक ऐसी कॉमन प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर आई हूं जो सभी कभी ना कभी किसी न किसी के घर में होता ही होता है। ये प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है। तो चलिए बात करते हैं स्नोरिंग के बारे में। स्नोरिंग मतलब कि खर्राटे। खर्राटे सभी के घरों में कभी ना कभी कोई ना कोई पेशेंट होता ही होता है, जिसकी वजह से आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं और उसके साथ सोने वाला तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। तो स्नोरिंग होता क्या है, सबसे पहले हम इस बारे में बात करते हैं। तो स्नोरिंग जो होता है, स्लीपिंग मतलब सोने के दौरान होने वाली जो साउंड निकलते हैं, फिर वो नोज के थ्रू निकले या फिर माउथ के थ्रू निकले या कॉम्बिनेशन में निकले, तो वो साउंड जो होता है वो बहुत ज्यादा लाउड होता है और हार्श होता है, जिसकी वजह से सोने में बहुत ज्यादा हम, क्योंकि जो स्नोर करता है उसे तो कोई इतनी तकलीफ नहीं हो पाती, लेकिन जो उनके बाजू में सोता है उसे बहुत ज्यादा तकलीफ हो जाती है। तो स्नोरिंग जो होती है वो बहुत ही ज्यादा लाउड साउंड होता है। अब ये होता क्या है, जब आप सोते हैं और सोने के टाइम पे जब आप ब्रेथ करते हैं या सांस लेते हैं, तो जो एयर होती है, जो एयर का फ्लो होता है, वो थ्रोट के पीछे के जो टिश्यूज होते हैं उससे जाके टकराता है और वहां पे वो एक कुछ वाइब्रेशन होते हैं, जिसकी वजह से स्नोरिंग का साउंड जो है वो क्रिएट होता है। 40% से लेके तो 50% तक के मेल्स में ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है और 24 से 30% फीमेल्स में भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। यदि आप बैक पे स्लिप करते हैं तो हमारे जो थ्रोट की मसल्स होती हैं वो रिलैक्स हो जाती हैं, जिसकी वजह से जो एयर फ्लो होता है वहां पर वो टकराता है, आपस में एयर टकराती है टिश्यूज से और वो कुछ साउंड क्रिएट करती है, जिसकी वजह से स्नोरिंग होती है। अब जो लाइट स्नोरिंग करते हैं, जो धीमी धीमी आवाज में करते हैं, तो उसमें कोई स्लिप डिस्टर्ब नहीं होती, लेकिन जो हेवी साउंड करते हैं उन लोगों में कुछ ऐसी बीमारियां कहना चाहिए या कुछ सिम्टम्स क्रिएट हो जाते हैं या कुछ फैक्टर्स जो होते हैं जो एसोसिएट करते हैं उसके साथ। जैसे यदि हेवी स्नोरिंग करने वाला इंसान होगा या कोई पर्सन होगा या पेशेंट होगा, तो उसमें सबसे ज्यादा कॉमनली देखने को मिलता है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लिप एपनिया। ये एक स्लिप डिसऑर्डर है जो स्नोरिंग के पेशेंट में मोस्टली देखने को मिलता है। उसके अलावा कुछ हार्ट से रिलेटेड डिजीज होती हैं, स्ट्रोक्स होते हैं, डायबिटीज का भी एसोसिएट करती है और मेनी अदर जो डिजीजेस होती है वो भी साथ में इसके एसोसिएट करती हैं। अब इसका कारण क्या होता है, तो जो हमारे नेक की और नोज की जो मसल्स होती हैं वो रिलैक्स हो जाती हैं, या कुछ जो हमारा ब्रीदिंग पाइप होता है वो बहुत ज़्यादा कंजेस्टेड हो जाता है टिश्यूज से या मसल्स से, और उसकी वजह से जो एयर फ्लो होता है उसमें ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट होता है, जिसकी वजह से वो ठीक से फ्लो नहीं कर पाती है। उसकी वजह से वो जो इधर आपस में इधर उधर टकरा के जो साउंड निकलता है, जो एयर निकलती है, वो कुछ साउंड लेकर निकलती है, जिसकी वजह से स्नोरिंग की प्रॉब्लम होती है। अब चलते हैं इसके कारण की तरफ कि ये होता क्यों क्यों है और किन किन लोगों में है। तो यदि आप बहुत ज्यादा मोटे हैं, ओबेज हैं, तो ऑब्वियसली आप की मसल्स जो होंगी नेक के आसपास की बहुत ज्यादा फ्लॉपी होंगी, वहाँ के टिश्यूज, आपके नेक पूरा भरा हुआ होगा टिश्यूज से, तो आपको एयर फ्लो जो होती है उसमें ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट होता है, उसकी वजह से स्नोरिंग की प्रॉब्लम होती है। फिर प्रेग्नेंट जो फीमेल्स होती हैं उसमें भी स्नोरिंग की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। और ये जो प्रॉब्लम है ये जेनेटिकली भी होती है, जो कि रन करती है जेनेटिक टू जेनेटिक में। फिर उसके बाद अदर रीजंस हो सकते हैं, एलर्जी या कंजेशन, यदि सर्दी वगैरह हो गई और कफ जमा हो गए हैं और फिर वहां पे ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट हो रहा है, उसकी वजह से भी स्नोरिंग हो सकती है। उसके बाद यदि नेजल स्ट्रक्चर कुछ ऐसे हैं आपके, या आपकी नाक के जो होता है नोज की जो स्ट्रक्चर ही ऐसे है, या डेविएटेड नोज है, या फिर उसकी नोज में पॉलिप्स हो गए हैं या एडिनॉइड्स हो गए हैं, तो उन स्ट्रक्चर्स की वजह से भी आपको स्नोरिंग की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। फिर यदि आप अल्कोहलिक हैं तो अल्कोहल में, और यदि आप स्मोकर भी हैं तो उन लोगों में भी स्नोरिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। एजिंग के साथ साथ स्नोरिंग की भी प्रॉब्लम बढ़ती जाती है। कुछ ऐसी मेडिसिन होती हैं जो कि टिश्यूज को रिलैक्स करती हैं, जिसकी वजह से स्नोरिंग की प्रॉब्लम होती है। तो ये कुछ कॉज है जिसकी वजह से स्नोरिंग होती है। तो चलिए अब चलते हैं इसके होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की तरफ। तो सबसे पहली और मोस्ट इफेक्टिव मेडिसिन है हेपोजिनिनम। ये आप 30 और 200 पोटेंसी में आपको दिन में 3 बार लेनी है। यदि आपके क्रोनिक स्वेलिंग है आपकी नोज में, और या किसी कुछ डिकम्पोजिशन हो रहा है आपकी नोज में और उसकी वजह से यदि आपको स्नोरिंग हो रही है, तो ये मेडिसिन बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। उसके बाद सेकेंड मेडिसिन है लेमना माइनर, या आप 1x में ले सकते हैं या 30 पोटेंसी में भी ले सकते हैं। इसको भी आपको दिन में 3 बार लेना है। यदि पेशेंट स्नोर कर रहा है ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से, यदि कहीं आपको ऑब्स्ट्रक्शन है थ्रोट में या नोज में और उसकी वजह से यदि स्नोरिंग हो रही है, तो ये बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। थर्ड मेडिसिन है पल्सेटिला। यदि बहुत ज्यादा कमी
फास्ट व्हीरिंग साउंड यदि आपके क्रिएट होते हैं तो आप इस मेडिसिन को ले लीजिए। ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, ये बहुत अच्छे से ट्रीटमेंट करती है। यदि आपके थ्रोट में या नोज में कहीं फ्लैग्मा जमा है तो उसको भी एलिमिनेट करने का काम करती है ये मेडिसिन। तो इसको भी आपको 30 या 200 पोटेंसी में लेना है, दिन में तीन बार। उसके बाद हमारी नेक्स्ट मेडिसिन है जो वो है ओपियम। इसको भी आपको 30 या 200 पोटेंसी में लेना है। यदि आपके कहीं पर भी ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट हो गया है या ब्रीदिंग पाइप में कहीं ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट हो गया है तो ये बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। तो फ्रेंड्स, ये होम्योपैथी मेडिसिन लेकर देखिए, ये स्नोरिंग की प्रॉब्लम को पूरी तरह से ठीक करती है। जो हमारे साथ जो स्नोरिंग के जो पेशेंट्स होते हैं उसके साथ जो पार्टनर्स होते हैं उनको ये ज़्यादा तकलीफ होती है, तो प्लीज़ आप अपने पार्टनर्स का ख्याल रखिए, उनको ये मेडिसिन दीजिए। आपका ही इसमें अच्छा होगा, क्योंकि क्या होता है जो स्नोर करने वाला पेशेंट होता है उसको पता नहीं होता है कि वो स्नोरिंग कर रहा है, या कभी कभी ऐसा होता है कि वो इतना लाउड स्नोरिंग करता है कि वो खुद भी नींद से जाग जाता है। तो ये कुछ स्नोरिंग के बारे में होम्योपैथी मेडिसिन थे और उसके कॉज थे। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा है उसे प्लीज़ लाइक कीजिए। मेरे चैनल को यदि अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कीजिए। मेरी वीडियो को शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में जाके आप कमेंट कीजिए। आपको वीडियो अच्छा नहीं भी लगा होगा तो प्लीज़ वहाँ जाके आप कमेंट कीजिए। यदि स्नोरिंग से रिलेटेड आपको कोई क्वेश्चन करना हो तो वहाँ जाके आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगी। तो मैं अब नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलूंगी, इसी तरह से कोई भी प्रॉब्लम लेकर आऊंगी और उसका सॉल्यूशन भी लेकर आऊंगी। तब तक के लिए बाय।